बैक टू माई चैनल। तो गाइस आज मैं जाने वाला हूँ बाहर, यानी मैं दिल्ली के बाहर जा रहा हूँ, इंडिया के बाहर नहीं जा रहा। तो आज मैं जाने वाला हूँ राव ढाबा, जो कि NH हाईवे में पड़ता है, हरियाणा में पड़ता है। तो आज मैं जाने वाला हूँ ढाबा, वो भी इस बाइक से जाने वाला हूँ। ये पीछे है एवेंजर। तो वीडियो तो अच्छी हुई काफ़ी। और गाइस आपको मैं बता दूँ यार, मेरी वीडियो का प्लीज़ देख लिया करो यार, बहुत साथ नहीं देखते आप मुझे। और मेरी वीडियो को आज वीडियो अच्छी होगी और आपको दिखाऊंगा शॉर्ट जाते हुए, बाइक चलाते हुए कुछ। तो मिलते हैं आपको शॉर्ट और सीधा ढाबे पे। तो ढाबा काफ़ी फेमस है यार, आप देख सकते हो। ओल्ड राव ढाबा नाम है, गूगल पर सर्च कर सकते हो। रेटिंग भी अच्छी है उसकी। ऐसे मोटल में सुखदेव वाला ढाबा है, ऐसे ढाबा होगी। तो आपको वहीं मिलता हूँ मैं। बाय तो नहीं आओ। तो मेरी रेट शुरू हो चुकी है गाइस। देखो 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 रह गया, बस 20 किलोमीटर रह गया। और यार ये रोड तो बहुत मक्खन है, मतलब कि यहाँ पे कोई मैंने ऊपर खावड़ नहीं है, तो खड्डे उड्डे नहीं है। रोड तो ठीक है, तो जल्दी पहुँच गए, मतलब पहुँच जाएंगे जल्दी भी। दिल्ली से तो अच्छा रोड है, हाईवे ठीक है वाला। तो भी क्या लगे 20 मिनट लगेंगे, तो फिर जल्दी पहुँचेगा। मैं
अभी हमने थोड़ा ब्रेक ले लिया क्योंकि थक गए बैठे बैठे यार। थक तो नहीं गया, मतलब थोड़ा आराम कर, थोड़ा रेस्ट लेके चलते हैं। तो अभी मैं ये खड़ा, पीछे पूरा जंगल है, तो जंगल के सामने खड़ा हूँ मैं। और यार व्यू का अच्छा 8 बजे भी रुके यहाँ पे हम, थोड़ा सोचे फ़ोटो खींच रहे हैं, पर यार सोचा फ़ोटो खींच लेंगे यहाँ पे, पर यार स्मेल बहुत गंदी आ रही है। तो फिर फ़ोटो खींचना तो कैंसिल है कि हम बस को सुन के तो फिर दिमाग ख़राब हो गया हमारा। थोड़ी आगे चलेंगे, फिर आगे देखेंगे कुछ मिलेगा तो। बाकी आप व्यू देख सकते हो। तो आप मिलते हैं सीधा राउंड ढाबा पर रुकेंगे। यहाँ से करीब वो मेरे ख्याल से 18 किलोमीटर दूर है। तो हवा भी अच्छी बह रही है, तो मिलते हैं सीधा। तो पहले आपने जो पहाड़ देखा है ना, तो उसके ठीक नीचे रास्ता जा रहा था, जो कि बहुत अच्छा लगा देखने में। तो सोचा कि मैं वहीं चलते हैं अभी हम। तो फिर अभी अंदर आ गए हम। तो वो पूछा कहाँ जाता है रास्ता, तो हमने कहा कि ये रास्ता जाता है नैनवाल गाँव। देख सकते हैं आप रास्ता है, तो ये रास्ता जाता है नैनवाल गाँव। जगह तो मुझे क्या बताऊँ मैं आपको, बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। ऐसा गाँव, ऐसा मेरे गाँव होता तो कितने मज़े आते हैं। तो ये नैनवाल गांव है। ये मानेसर के थोड़ी आगे जाओगे तो करीब 7-8 किलोमीटर के बाद ये गांव आ जाता है, नैनवाल गांव। बात थोड़े ख़राब हो गए, पर गांव देख के बहुत मज़ा आ रहा है। मैं मन करता ही रह लूँगा दिल्ली छोड़ के, पर क्या करें, यहाँ घर नहीं हो, कोई मेरा कोई जान बचाने वाला नहीं रहता। तो आपकी खेती देखो यहाँ पे यार, यहाँ पे मैंने फ़ोटो क्लिक करी, आपको वो भी देखना है। तो आपको मैं जाना था राव ढाबा, यहाँ पे आके ज़्यादा अच्छा लगा मुझे।
पराठा तो अच्छा होगा, बट बताऊँगा कैसा और कितना अच्छा टेस्ट है इसका, समझ जाए। तो फिर एक आलू प्याज करना, एक मिक्स पराठा, 2 चाय, 2 पराठे करें हमने ऑर्डर, एक आलू प्याज, एक मिक्स पराठा, मक्खन मिलेगा उसके साथ, और एक 2 चाय। 2 जने आए हम, बता दिया मैंने आपको, ठीक है। स्टफिंग भी देखो इसकी, खाने में अच्छा लग रहा है। तो ये नहीं बता सकते कि ये सुखदेव से अच्छा है या फिर उससे अच्छा, भाई खाने में भी अच्छा, खाने वो भी अच्छा लगता है मुझे, अलग जगह है। जो सामने वो अच्छा है,